لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، صدق الله تعالى حيث يقول وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي. صلوات بر محمد وآله. یہ آیہ مبارکہ جس کی تلاوت کی گئی ہے، آج کی جو تاریخ گزری ہے 7 ذی الحج، شہادت کی تاریخ تھی ہمارے اور آپ کے پانچویں امام سلام اللہ علیہ کی. کل کی جو تاریخ ہے وہ سفر امام حسین سلام اللہ علیہ مکے سے کربلا کے لیے، اور پرسوں آنے والی تاریخ یعنی کل کی شب میں شہادت سفیر امام معتمد امام حضرت مسلم ابن عقیل. تو ایک 15-20 منٹ کچھ فضائل عرض کر دیتا ہوں، پھر چلا جاتا ہوں ادھر جناب مسلم کے مصائب کی طرف. اسی مناسبت سے میں نے جس آیہ کریمہ اور حدیث کی تلاوت کی ہے وہ مسلمانوں کا کیا تعلق ہونا چاہیے اولاد پیغمبر سے، یہ آیت اور یہ حدیث دونوں ظاہر کر رہی ہے. ارشاد حضرت حق جل وعلا ہوتا ہے کہ پیغمبر آپ کہہ دیجئے میں رسالت کی اجرت کے سلسلے میں تم سے کوئی مطالبہ نہیں کرتا، مگر یہ کہ قرابت داروں سے ہمارے مودت رکھو، محبت کرو. اور یہ بھی انہیں بتا دیجئے کہ وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا، اور جو ہمارے بارگاہ میں نیکی لے کے آئے گا ہم اس کی نیکی میں اضافہ کر دیں گے. یا یہ حدیث مبارک جس کی تلاوت کی ہے، ارشاد ہوتا ہے انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان ثقلین چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے میری عترت جو میرے اہل بیت میں ہے. ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی، جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے میرے بعد ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. تو آپ تو ماشاءاللہ ہمارے مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، عالم ہیں، تو لن کے وزن سے تو معلوم ہے کتنا وزن ہے اس کا. موسیٰ کے اوپر قوم نے دباؤ بنایا اللہ کو دیکھیں گے، تو اللہ نے جواب میں فرمایا کیا، لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے. یہ ہرگز کب تک کے لیے ہے؟ دنیا میں نہیں دیکھ سکتے،
मरने के बाद देख सकते हैं, कब्र में देख सकते हैं, जन्नत में देख सकते, कभी नहीं देख सकते। वही वजन यहाँ है, लई यफ्तल रेका, जब तक इन दोनों से वाबस्ता रहोगे हरगिज गुमराह नहीं होगे। और इनका आपसी रिश्ता यह है, फिर वो लन इस्तेमाल हुआ, वलई यफ्तरिका, और हरगिज ये एक दूसरे से जुदा नहीं होंगे। उसका भी वजन इसी से अंदाजा कर लीजिए, सर तो अलग हो सकता है मगर कुरान से जुदा नहीं हो सकता। सलावात दर मोहम्मद आल। तो अच्छा एक चीज और देख लीजिए, कभी कभी होता है ना, क्या कलाम पैगंबर का है, कुरान के बाद रसूलुल्लाह से बड़ा किसी कलाम नहीं हो सकता। बड़ा इसमें वो है कि पैगंबर ने क्या फरमाया, मिलेगा आपको किताबों में, किताब अल्लाह व आयतरती या किताब अल्लाह व सुन्नती। लेकिन कमाल तो यही है पैगंबर का, हमें चाहे इतरती कहो चाहे सुन्नती कहो, बात वही है जो नबी कहना चाहते हैं। कसम कैसे वही है, हमने कहा सुन्नत की तारीफ क्या है, बोलिए सुन्नत कहते किसे हैं? तो ये सुन्नी शिया सबके यहाँ एक ही तारीफ है सुन्नत की, जो नबी ने कहा वो सुन्नत, जो नबी ने किया वो सुन्नत। अच्छा देखिए, हमारे यहाँ ये होता है कि अब ये मौलाना जो है वो हमारे मदरसे के हैं तो ये कुछ गड़बड़ करते हैं तो हम आँखें बंद कर लेते हैं, इनसे हमारी बनती नहीं है, अच्छी बात भी करेंगे हमें चाहिए। लेकिन क्या पैगंबर के लिए आप ये सोच सकते हैं? अहले बैत के यहाँ पैगंबर के यहाँ खसूसियत यही है कि अगर उनके सामने कोई भी गलत काम होगा तो चाहे अपना हो या पराया हो, खामोश नहीं रह सकते, टोकेंगे ज़रूर। तो सुन्नत किसे कहते हैं? जो नबी ने कहा वो सुन्नत, जो नबी ने अमल अंजाम दिया वो सुन्नत। इसीलिए कौले पैगंबर सुन्नत, फेले पैगंबर सुन्नत। तीसरा लफ्ज़ बोला जाता है तकरीर पैगंबर। तकरीर क्या है? तकरीर के माने कौल तो नहीं हो सकते ना, कौल तो आ गया। तकरीर कहते हैं कि हज़रत के सामने किसी ने कोई अमल अंजाम दिया और पैगंबर खामोश रहे, रसूलुल्लाह ने नहीं पानी दो, किसी ने कोई अमल अंजाम दिया और हजरत खामोश रहे तो पैगंबर का सुकूत भी सुन्नत कहलाएगा। तो अब सुन्नत की डेफिनेशन क्या हुई? जो नबी कह दे वो सुन्नत, जो नबी करे वो सुन्नत, न कहा न किया, उनके सामने किसी ने कोई अमल किया और हजरत ने टोका नहीं तो हुजूर की खामोशी भी सुन्नत हो गई ना बात। अब हम कहते हैं इतरत नहीं कहा, सुन्नत ही कहा हम मान लेते हैं, तो अगर कौल का नाम सुन्नत है तो बताइए मन कुन तो मौला हो फहादा अलीउल मौला सुन्नत है कि नहीं है? मान लीजिए पैगंबर ने कहा सुन्नत ही। एक अगर कौल का नाम सुन्नत है तो हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन है, सुन्नत है ना। अगर अमल का नाम सुन्नत है तो किसी को मिंबर पे जाके हाथों पे इतना बुलंद करना कि सफेदिए बगल नमूदार हो जाए
सुन्नत है कि नहीं है। अगर अमल का नाम सुन्नत है तो सजदे में किसी के लिए इतना तूल देना है कि जब तक वो उतर न जाए, सुन्नत है कि नहीं है। तीसरी क्या चीज थी सुन्नत, याद है भूल गए? खामोश रहना। पैगंबर के जमाने में कितने लोग थे? चार सिर्फ, मौलाए कायनात सिद्दीक़ ताहरा, इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिम सलातो वसलम, यही चार लोग थे ना। अगर सुकूत का नाम सुन्नत है तो पैगंबर की सारी जिंदगी पढ़ के बताइए कि इन चारों लोगों ने पैगंबर के सामने कोई अमल अंजाम दिया हो और नबी ने टोका हो। सलावात बर मोहम्मद आदम, ये हमने इसलिए कह दिया। तो चाहे आप इतरत कहिए, चाहे आप सुन्नत कहिए। अच्छा, इसको सब मानते हैं, यहां तक तो सब कॉमन है ना। किताब अल्लाह इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, किताब अल्लाह, यहां तक कॉमन है। उसके बाद इख्तिलाफ हुआ है। अक्सरियत कहती है इतरती इक्का दुक्का सवायत मुहरका वगैरह में है सुन्नती, हम उसी को मान लेते हैं। हमने कहा चलो सुन्नती ही कह दो। तो एक बात तो तय हुई ना कि पैगंबर ने क्या कहा, मैं दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक मेरी किताब, दूसरे मेरी सुन्नत। इतना तो हाई है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ ना। पैगंबर ने क्या कहा, मैं दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरे मेरी सुन्नत। इन दोनों से वाबस्ता रहोगे, कभी गुमराह न होगे। तो चाहे इतरत हो चाहे सुन्नत, ये सब मानते हैं कि दो चीज़ों से जब तक वाबस्ता नहीं होगे तब तक गुमराही से बच नहीं सकते हो। चाहे इतरती कहिए चाहे सुन्नती, एक बात तय हो गई कि वो हदीस तो कंडम हो गई जहां लोग कहते हैं कि पैगंबर ने फरमाया मेरे असहाब सितारों की तरह है, जिसकी भी इख्तदा कर लो नजात पा जाओगे। हमें आप ही कहते दोनों से वाबस्ता रहो। सलावात दर मोहम्मद, और कर कहा गया, वो तो गड़बड़ हो गई ना। सलावात दर मोहम्मद आल, अच्छा ये हदीस, इसमें एक और बारीकी है बहुत आगे, एक और है। इन्नी ता, आपने गौर फरमाया तो मैंने तर्जुमा नहीं किया था, इन्नी तारिकुन फीकुमस सकलैन, मैं तुम्हारे दरमियान सकलैन छोड़ के जा रहा हूँ। मौलाना ने फरमाया मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कद्र चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। ये गिरा कद्र का है का तर्जुमा है का सकलैन का? सकलैन क्या है का? सकलैन तस्निया है। इसका वाहिद क्या है, सकल या सकल? तो अब जब तस्निया पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन या इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन। अगर ये दो तरह से पढ़ा तो तर्जुमा वही जो मौलाना ने कहा, मैं तुम्हारे दरमियान दो वजनी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। लेकिन जनरली हम लोग पढ़ते क्या हैं, चाहे जानबूझ के या गफलत में, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, सकलैन नहीं पढ़ते। क्या पढ़ते हैं? सकलैन। तो सकलैन का वाहिद क्या होगा, सकल, सकल नहीं होगा, सकल नहीं होगा। सकल के मानी बोझ के हैं, सकल के मानी बोझ के हैं, सकल के मानी बोझ के नहीं है, वजन के नहीं है। सकल के माना क्या है जो बुजुर्गों ने फरमाया, आप यहां से बंबई तशरीफ ले जा रहे हैं किसी ट्रेन से, कोरोना के जमाने में यू भी कहीं रास्ते में खा पी सकते नहीं, तो आप कुछ पूरियां, कुछ तिकोने, कुछ कबाब, कुछ रोटियां लेके चलेंगे ना। ये जो आप लेके चल रहे हैं बंबई तक के लिए, इसे क्या कहते हैं उर्दू में, वो चीज, हाँ बुलंद आवाज से, ज़ादे राह। सकल किसे कहते हैं, जो चीज़ मुसाफिर के सफ़र में काम आवे उसे क्या कहते हैं, सकल। अब अगर हम पढ़ते इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, पैगंबर फरमाते मैं तुम्हारे दरमियान दो ज़ादे राह छोड़ के जा रहा हूँ,
अब्दोजादे आखिरत छोड़ के जा रहा हूँ। अहले बैत और कुरान वजनी भी हैं, ज़ादे आखिरत भी। सलावात दर मोहम्मद वाल। ये दो नुक्ते हो गए। तीसरी बात, ये हदीस हजरत ने फरमाई कब? सवाल, रसूलुल्लाह ने कब फरमाया? का इस हदीस के लिए आप जब पढ़ने जाएंगे तो मुख्तलिफ मौके पर, एक दो जगह नहीं है, मुख्तलिफ मौके पर पैगंबर, और इसीलिए अल्फाज रिवायत में इख्तिलाफ भी है। कहीं है इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन, कहीं है इन्नी मुखलिफुन फीकुम मुस्तकलैन, मीनिंग एक है। कहीं है इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन, कहीं है इन्नी तारिकुन फीकुम नूरैन, कहीं है इन्नी तारिकुन फीकुम हबलैन, कहीं है इन्नी तारिकुन फीकुम खलीफतैन। मैं तुम्हारे दरमियान दो वजनी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे दरमियान दो ज़ादे राह छोड़ के जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे दरमियान दो नूर छोड़ के जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे दरमियान दो रस्सी छोड़ के जा रहा हूँ। वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, मैं तुम्हारे दरमियान दो खलीफा और जान। इसका मतलब यह है कि पैगम्बर ने एक बार नहीं फरमाया, मुख्तलिफ मौके पर यह हदीस इरशाद फरमाई। कहीं नूरैन कहा, कहीं खलीफतैन कहा, कहीं हबलैन कहा, कहीं सकलैन कहा, है ना। मिन जुमला उन जगहों के जहां पैगंबर ने यह हदीस इरशाद फरमाई, आगे आ रही है तारीख। कहां? हमने तो इशारा भी कर दिया, आगे आ रही है तारीख है। गदीर में, खुतबे गदीर में भी ये हदीस है। मन कुंतो मौला फहादा अलीयुन मौला से पहले पूछा, क्या मैं तुम्हारे दर में तुम पर तुमसे ज़्यादा हक के तसर्रुफ़ नहीं रखता वगैरह। उससे पहले जो खुतबा है, खुतबे में भी पैगंबर ने ये हदीस फरमाई, मैं तुम्हारे दरमियान दो वजनी चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरे मेरी इतरत जो मेरे अहले बैत हैं, जब तक वाबस्ता रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। उसके बाद फरमाया मन कुन तो मौला हो फहादा अलीयुन मौला, दोनों का रब्त क्या है? का हदीस इरशाद फरमाई ताकि क़ियामत तक का सिस्टम समझा दें। अली को उठा के मन कुन तो कहा, कब वो क़ियामत तक का सिस्टम है कि पहला आदमी पहचानवा रहा हो, अब जो जाता जाएगा बाद वाले को बताता जाएगा। सलावात दर मोहम्मद। मैं भी बताता हूँ इस हदीस की अहमियत क्या। तो अब इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकलैन, ये सिस्टम बता रही है क़यामत तक का। दो, अली को पहचानवा दिया, अब इसके के बाद दीगरे जो जाएगा वो बाद वाले। हालांकि रिवायात में 12 इमामों के नाम भी हैं, अदद भी है, कुल्लुहुम मिन कुरैश भी है, लेकिन जाने वाला बाद वाले को। तो पहले इमाम मन कुन तो मौला हो फहादा अलीयुन मौला, उनके बाद इमाम हसन सलामुल्लाह अलैह, उनके बाद इमाम हुसैन सलाम, उनके बाद इमाम सज्जा सा, उसके बाद वो पांचवीं कड़ी इमामत की और इतरत की या कुर्बा की। आयत भी तो पढ़ी थी, पांचवीं कड़ी इतरत की पांचवीं कड़ी, हमारे और आपके पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद इब्ने अली अलबाकर, जिनकी आज शहादत की तारीख है। बहुत तूलानी नहीं, एक दो चीज़ें करके, एक दो हदीसें इमाम की तरफ से और फिर आता हूँ मसाइब की तरफ। मुश्किल ये होती है पता चलता नहीं बातों में। जानते हैं कितनी देर हो गई? 9:15 पे बैठे थे, 9:35 मिनट हो गया, 40 ही मिनट तो बचे हैं, 10 मिनट और सुन लीजिए फिर 30 हो जाएंगे, 30 मिनट मसाइब। सलावात बर मोहम्मद वाल। एक खसूसियत जो पांचवें इमाम में है वो किसी इमाम नहीं, 14 मासूम में किसी के पास नहीं है वो खसूसियत। कहा? पांचवें इमाम के अलावा 14 मासूमीन में कोई इमाम, हत्ता जनाब फातिमा, हत्ता जो रसूलुल्लाह, किसी के यहां नहीं है कि नानियाल दादियाल दोनों मासूम, नाना भी मासूम हो दादा भी मासूम हो, कहीं नहीं मिलेगा आपको सिवाय पांचवें इमाम के। क्या मतलब? हमने कहा पांचवें इमाम की वालदा कौन थी?
आए जनाब फातिमा बिनत हसन, इमाम हसन अलैहि सलाम की बेटी। तो इमाम हसन हुए नाना, इमाम हुसैन अलैहि सलाम हुए दादा। ये पूरे 14 मासूमीन में कहीं नहीं मिलेगा कि जहां दादा भी मासूम हो, जहां नाना भी मासूम हो। दादा भी इमाम हो, नाना भी इमाम हो। और तीसरी खसूसियत, कोई ऐसा नहीं है कि जिसको पैगंबर ने सलाम कहलाया हो। फिर इकलौते ये इमाम जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह है अंसारी। जाबिर तुम मेरे पांचवें जानशीन से मिलोगे, और जब तुम मिलना मेरा सलाम उनको कह देना। सवाल, जाबिर ने पहुंचाया? जाबिर ने पैगंबर का सलाम पहुंचाया? हाँ बिल्कुल पहुंचाया, मगर कैसे पहुंचाया है वो पता है? हम ये नहीं कहते कि माज़ल्ला जाबिर भूल गए थे, जाबिर ना पहुंचाते। हो सकता है जाबिर कहने ही वाले रहे हों, लेकिन रिवायत ये कहती है कि जब इमाम ने जाबिर को देखा, फरमाया आइए आइए जाबिर साहब, हमारे जद ने जो पैगाम कहलवाया वो न पहुंचाइएगा। जी जी आपको सलाम कहा है। फरमाया सलाम हो मेरे जद पर और सलाम हो पहुंचाने वाले पर। सलावत जो बचपने में ये आया, देखो अब आप आ गए 25वें मिनट में, 5 मिनट और। एक हदीस, एक बात और अर्ज कर दूं मैं, इससे बड़ा कोई एहसान अल्लाह का हम पर हो नहीं सकता कि उसने हमको और आपको ऐसे घर में पैदा कर दिया कि अहले बैत मिल गए। कितने बेचारे हैं, दिल के अच्छे हैं, नर्म हैं, मिजाज के अच्छे हैं, नेकियां करते हैं, खैरा, उनको पता ही नहीं है कि अली क्या है, उनको पता ही नहीं है कि अहले बैत क्या है। कौन सी हमने नेकी की थी जो अल्लाह ने हमको आपको मुहब्बे अहले बैत के घर में पैदा कर दिया? ये उसका एहसान है कि नहीं है? और वही कहता है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, शुक्रिया अदा करते रहो, हम बढ़ाते जाएंगे। अगर चाहते हो कि इश्क अहले बैत में इजाफा हो, खुदा का शुक्रिया अदा करते रहना, पालने वाले ऐसे घर में तूने पैदा कर दिया कि अहले बैत मिल गए। कौन सी नेकी हम लोगों ने की थी? लेकिन उसका तो करम हुआ, उसका तो एहसान हुआ कि बगैर किसी नेकी के, भाई अम्मा के पेट में हमने कौन सी नेकी की थी, आलम अरवाह में हमने कौन सी नेकी की थी, बगैर नेकी के उसका एहसान ना कि उसने अहले बैत के चाहने वालों में पैदा किया, उसने तो कर दिया। अब हम लोगों का क्या फ़र्ज है? शिया घर में पैदा हो गए, हो गए शिया, बुरा मत मानिएगा, बोलिए मुसलमान घर में पैदा हो गए मुसलमान, मदरसे नाजमिया में 2-4 साल पढ़ लिया, हो गए शिया, अब अकबा पहनने लगे, अमामा लगा लिया, मजलिस पढ़ने लगे, हो गए शिया। जब रिवायात में आप गहराई में जाएंगे ना, तब समझ में आएगा वसी हसन नाम होना और है, शिया होना और है, कबा पहनना और है, शिया होना और है, अमामा लगाना और है, शिया होना और है। एक शख्स आया छठे इमाम के पास, अच्छा फेंकने वाले तो हर जमाने में रहे हैं, कोई आज ही की बात थोड़ी है, हर जमाने में फेंकने वाले हैं। तो एक साहब आ गए इमाम के पास, कहने लगे के इन शिया इंदना लकसीर, रे मौला हमाइया बहुत शिया हैं, फेंक रहे हैं। इमाम से आके फरमा रहे इन शिया इंदना लकसीर, रे मौला हमाइया तो बहुत शिया हैं। हजरत ने फरमाया हल यातफुल फ़कीर गनीयो अलल फ़कीर, शिया तो बहुत हैं, मालदार गरीबों का ख्याल करते हैं? पहला सवाल, जाके फेंका क्या उन्होंने, हल यातफुल गनीयो अलल फ़कीर, क्या मालदार गुरबा का ख्याल करते हैं?
का मौला ये तो नहीं है, मगर आपके चाहने वाले बहुत हैं। हल यतजावजुल मुहसिनु अलल मुसी, क्या अच्छे लोग गंदे लोगों से दरगुजर करते हैं। छोड़ो, का मौला ये भी नहीं है। फरमाया इमाम ने, लैसा हाउला शिया, ये हमारे शिया थोड़ी हैं। हमारा शिया ये है जो हमने सवाल किया है। इसका मतलब पगड़ी लाख लगाइए, अम्मामा लाख पहनिए, दरगाह हर शब जुमा आइए, लेकिन अगर गरीबों की मदद का जज्बा नहीं है तो आप कहिए हम शिया हैं, इमाम कहेंगे तुम शिया नहीं हो। सलावत मोहम्मद। एक और सलावत पर मोहम्मद आले। एक हदीस में सुनाता हूँ और फिर आ जाता हूँ मैं उस मुनासिबत पर जिसकी बिना पर मजलिस हुई है। फिर वही दुआ कीजिए। आते हैं ना हम लोग दरगाह, एक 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 हदीस सुना है, बहुत मज़ेदार है। ओ तो लो बोला जनाब अब्बास की दरगाह, एक सेकंड, ये इल्ज़ाम मत लगाइए कि मौजू से हट गए हैं भाई, जिसके दरबार में उसी की बात नतीजिए है। एक मिनट सही, तो हज़रत के अलकाब में लकब क्या है? एक बाबुल हवाइज, हाजतों का दरवाज़ा है ना, और एक लकब क्या है? कमरे, क्या मतलब हुआ कमरे बनी हाशिम का? कमारे बनी हाशिम मतलब बनी हाशिम का चाँद, मतलब बनी हाशिम का चाँद क्या मतलब हुआ? यानी खूबसूरत है ना, यानी हसीन। हदीस सुनाए आपको, हदीस कहती है उतलबुल हाज मिन हसानिल वजू, अपनी हाजतें खूबसूरत लोगों से तलब करो। और जो पूरे बनी हाशिम में चाँद हो उससे बड़ा खूबसूरत कौन है? अब समझे क्यों बाबुल हवाइज कहते हैं? सलावत दर मोहम्मद। तो साथ साथ ये दुआ भी होनी चाहिए कि मौला हमको शिया बना दीजिए, जो सिफात हैं शियों के अंदर वो हमारे अंदर। हमारे बुज़ुर्गों ने तो बहुत काम किया है, शेख सदूक रिदवानुल्लाह अलैह ने पूरी किताब लिख डाली है, उसका नाम ही है सिफातु शिया। सारी हदीसें इकट्ठा कर दी हैं कि शियों के सिफात के। एक साल मैंने कहीं मुहर्रम के अशरे में पूरा पढ़ डाला था, वही कभी अल्लाह तौफीक दे दो चार दिन का लगातार प्रोग्राम हो तो लेके आऊँगा, सुनाऊँगा, अच्छा लगे या बुरा लगे। जब नौकर हैं उनके तो वो बात कहो जो इनको पसंद हो। इनका क्या है, आज ये इनके साथ है कल उनके साथ है, इनके साथ है। सलावत दर मोहम्मद। तो एक हदीस का वक्त है, एक हदीस सुन लीजिए। पाँचवीं, चूँकि हज़रत की शहादत की तारीख थी, पाँचवीं इमाम की यह हदीस है। फरमाते हैं उसी का बेखम्स, बेटा मैं तुमको पांच वसीयत करता हूँ। अब ये किससे कर रहे हैं? छठे इमाम से। क्या इन वुलिम फला तवलम, बेटा अगर तुम पर जुल्म किया जाए बट तुम जुल्म मत करना। ये बताइए क्या ये मुमकिन है कि इमाम किसी पर जुल्म करेंगे? लेकिन रिवायत है कि बेटा तुम पर जुल्म हो मगर तुम जुल्म, इसका क्या मतलब है? इसका सीधा मतलब यह कि अहले बैत इमामों को जो कहते हैं वो इमाम को ज़रूरत थोड़ी है नसीहत की। इस बहाने से रावी सुनेगा लिखेगा हम तक बात आएगी, तो बज़ाहिर कहा इमाम से है लेकिन असल मुखातिब कौन है?
हम लोग हैं, वो बहुएं हैं जिनकी सास उनको सताती है, वो सास है जिनकी बहुएं उनका लिहाज नहीं करती, वो मज़लूम लोग हैं जिन पर घर वाले, ख़ानदान वाले, रिश्तेदार जुल्म करते हैं। इमाम ने सबको ख़िताब कहा है, बेटा बहू हो, सास गलत मिल गई है, बदतमीज़ मिल गई है, इन ज़ुल्म थी फला तज़लम, तुम पर जुल्म हो मगर तुम जुल्म न करना। बूढ़ा से भी है, बहू ख़राब मिल गई है, गलत मिल गई है, इंतकाम मत लो, अजर देने वाला वो है। अगर तुम पर जुल्म हो तुम किसी पर जुल्म न करना। शियत की पहली पहचान है, शिया मजलूम हो सकता है, जालिम नहीं हो सकता। देखो, शिया मजलूम हो सकता है, जालिम नहीं हो सकता। जालिम से क्या मतलब? जुल्म करने वाला किस पर? हमारे ऊपर, आपके ऊपर, आपके ऊपर। आम आदमी पर शिया क्या नहीं हो सकता? जालिम नहीं हो सकता। और अगर कोई कुरान पे जुल्म करने लग जाए, अगर कोई अहले बैत पर जुल्म करने लग जाए, अगर ये आयतें अल्लाह की तरफ की नहीं है तो ये कुरान पर जुल्म है कि नहीं है? अगर कुर्बानी मत कीजिए, गुनाह है, ये रसूलुल्लाह ने फरमाया है। अलबत्ता हाँ, एक चीज और कर दें, सलावात बरमा में रुक जाइए। आप बताइए, कुर्बानी वाजिब है कि मुस्तहब? किसने कहा कुर्बानी वाजिब है कि मुस्तहब? नहीं, गलत नहीं कहा, कुर्बानी वाजिब है। कहाँ? कहाँ? हज पर। अगर आदमी हज पे जाता है वहाँ मिना में कुर्बानी वाजिब है, उसके शराइत हैं, हो गई बात। और एक आदमी एक कुर्बानी करेगा, लेकिन अगर आप हज पे नहीं हैं, मुस्तहब है, कुर्बानी करना वाजिब नहीं है और न उन शराइत का फॉलो करना वाजिब है, बेहतर है कि फॉलो किया जाए, न उन शराइत का फॉलो करना वाजिब है जो हज की कुर्बानी में है। दो चीज़ें हो गई, तीन। गरीब आदमी है, ताकीद बहुत है, मैं नहीं कह सकता कि आप कुर्बानी मत कीजिए, मैं नहीं कह सकता, लेकिन नहीं औकात है ना, चार आदमी मिल के कर लो। किसने कहा कि साहब कर्जा लेंगे ज़रूर और 18,000 का बकरा लाएंगे ज़रूर, हमें चार आदमी मिल के कर लो, 3,000 रुपए में काम चल जाएगा, मुस्तहब पर अमल हो जाएगा। दीन नीयत देखता है, बकरे की साइज नहीं देखता। सलावात घर मोहम्मद। तो ये बात ज़िमनन आ गई तो अर्ज कर दिया, इन ज़ुलिमत फला तज़लम, इमाम ने फरमाया तुम पर जुल्म हो मगर तुम जुल्म। तो शियत की पहली पहचान यह है कि शिया मजलूम हो सकता है, वालिम। अभी आएगी बात, अभी इसी मसाइब में आ रही है। दो, वइन खानूक फला तखुन, तुम्हारे साथ खयानत की जाए मगर खबरदार गुस्से में आके तुम खयानत मत कर लेना। एक जगह तो पांचवी इमाम से रिवायत है कि अगर हमारे जद अली अलैहिस्सलाम का कातिल, क्या नाम है मौला के कातिल का? अब्दुर्रहमान बिन मुलजम या मुलजिम, मशहूर मुलजिम है, अब्दुर्रहमान इबन मुलजम मुरादी। मौला फरमाते पांचवें इमाम के, अगर हमारे जद का कातिल भी हमारे पास कोई अमानत रखेगा, जब वो मांगने आएगा हम वापस करेंगे, हम उसके साथ भी खयानत नहीं कर सकते। रसूलुल्लाह ने शबे हिजरत मौलाए कायनात को क्यों छोड़ा था? भाई जैसे रसूलुल्लाह चले गए साथ में हजरत अली भी चले गए, सुलाने की क्या ज़रूरत थी अपने बिस्तर पर? अल्लाह ने वहाँ जो है वो
जाले वाले तनही दिए थे, वहाँ तक लोग पहुँच नहीं पाए कार तक, अली भी साथ साथ रहते। तो मतलब जिंदगी की जान बचाना मेन मकसद नहीं था, वो तो बची रही थी, अल्लाह बचाता। मेन मकसद क्या था, मैं जा रहा हूँ, कुछ लोगों की अमानतें मेरे पास हैं, आप कल अमानतें वापस करके आइए। कितने शियों की अमानत थी मौला के रसूलुल्लाह के पास, कितने मुसलमानों की अमानत थी रसूल, उस वक्त कहाँ शिया और मुसलमान थे, सब दुश्मनों की अमानतें थीं, मगर पैगंबर ने मौला के तलवार के साए में लिटाया, कहा लेटो सुबह अमानतें वापस करके तब आना। शियत की दूसरी पहचान, शिया कुछ कर सकता है खयानत नहीं कर सकता, वो चाहे माल के साथ खयानत हो या बाप दादा के साथ खयानत हो या दीन के साथ खयानत हो, चंद दिन की हयात के लिए शिया दीन की साथ खयानत नहीं कर सकता। सलवा दर मोहम्मद, तो दो चीजें हो गई। तीसरी, व इन कुज़िब्त फला तग़ज़ब, आदमी को जलाल कब आता है, गुस्सा कब आता है, जब आप सच्ची बात हमें बकते हैं, छोड़िए उनकी बात, झूठे आएंगे, आदमी को जलाल आएगा नहीं आएगा। इमाम तो जानते हैं, फरमाते हैं वह इनको लिबत फला तग़ज़ब, लाख झुठलाए जाओ कभी गुस्सा मत करना। तीन आखिरी बात, वह इन मुदहत फला तफरह, अगर लोग तुम्हारी तारीफ करें खुश मत होना, भूलना मत, इसलिए कि जहां खुश हुए वहां शैतान घुसा और फिर उसके हिसाब से नाचने लगोगे। लिहाजा अगर कोई कहता है अरे क्या मोमिन आदमी है साहब, अपने दिल में कहो तो हम खूब जानते हैं कि हम क्या हैं, तुम्हें क्या पता यार। इस तरह अपने नफ्स को दबा के रखो, व इन मुदहत फला तग़ज़ब फला तफरह, अगर तुम्हारी तारीफ हो खुश मत होना। तपने वाले भी एक से एक होते हैं, कोई वजह नहीं होती, सिर्फ इसलिए तपते हैं कि आप मोमिन हैं, ऐसा भी होता है। जनाब यूसुफ सीरियल देखा है नहीं देखा है, आए? उसमें गाड़ी वाला है ना, उसका क्या बिगाड़ा था जनाब यूसुफ ने, मगर वो तपता था, हत्ता कि वो प्राइम मिनिस्टर हो गए तब भी लगा था कि इनको मार दे। यूसुफ ने सिवाय नेकी उसके साथ क्या किया, कहा कुछ लोगों की फितरत होती है अच्छे लोगों से तपना, लिहाजा वह इन ज़ुमिमत फला तज़ा, और अगर तुम्हारी मजम्मत हो कभी टेंशन मत लेना, इसलिए कि वो जब देख एक रिवायत सुनिए, सलवा दरबा मत है सारी कायनात तुम्हारे खिलाफ हो जाए, टेंशन मत लेना। आठवें इमाम का जमाना है, एक साहब हजरत के पास तशरीफ फरमा है, तब तक खादिम ने आके कहा कि मौला कुछ लोग मिलने आए हैं आपसे, कि जो आदमी पहले से बैठा था, इमाम ने कहा तुम इस कमरे में चले जाओ, इमाम ने खुद उसको साइड कर दिया, तुम इस कमरे में चले जाओ। ये रिवायत जानते हैं किसने सुनाई, एक आलिम दीन थे जिनके खिलाफ बड़ा हंगामा था, तो वो चले गए आगा सिस्तानी साहब के साथ मिलने, उन्होंने कहा कि साहब मेरे बस का नहीं ये हालात है, तो आगा सिस्तानी ने उनके लिए ये रिवायत सुनाई, उन्होंने मुझसे नकल किया, ये रिवायत है वसाइल शिया में या मन ला जरूर फतेह में है ये रिवायत, सलवा दर मोहम्मद। तो आदमी जो है वो इमाम की बारगाह में है, तब तक खादिम ने कहा कुछ लोग मिलने आए हैं, इमाम तो समझ गए कौन लोग हैं और किस लिए आए हैं, है ना, तो तुम अंदर चले गए, अंदर चले गए, वो लोग दस लोग थे, दस दसों किस लिए आए थे मालूम है, उसी आदमी की शिकायत कर ले जो इमाम के पास बैठा था अभी तक, अब उनको तो पता नहीं वो यही है, इमाम ने उसको हुजरे में भेज दिया, अरे मौला वो गड़बड़ करता है, वो ये करता है, वो ये करता है, जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ, इमाम सुनते रहे क्या जवाब दें, इमाम को तो हकीकत पता है ना,
जब वो लोग बयान कर चुके, अच्छा मौला खुदा हाफिज, जाइए जाइए खुदा हाफिज खुदा हाफिज, वो आदमी कमरे में बैठा सुन रहा है कि हमें 10-10 लोग इमाम से हमारी शिकायत कर रहे हैं, अब क्या होगा, एक दो की बात नहीं है, 10-10 आदमी एक दूसरे की ताईद। वो निकल के आया हिलता हुआ, कांपता है, मौला क्या बात है, क्यों टेंशन है, जब तुम्हारा इमाम तुमसे राजी है तो दुनिया को बकने दो। तो वैदा दुमिमत, इमाम फरमाते हैं इमाम बाकर सलाम, क्या अगर तुम्हारी मजम्मत की जाए, फला तजजा, जजो फजा मत करो, घबराओ मत, परेशान मत हो, टेंशन मत लो। मजलिस का एक हिस्सा खत्म हुआ। आपके पोस्टर का इनवान क्या है, जोर से, सफीर हुसैन। क्या नाम था सफीर हुसैन का, है जनाब मुस्लिम इब्ने अकील। किसके दामाद थे ये, ससुराल कहाँ थी, अमीरुल मोमिनीन के सगे भतीजे थे, बड़े भाई के बेटे थे जनाब अकील के, और रुकैया बिनते अली इनकी जौजा का नाम है, यानी अली अलैहिस्सलाम के दामाद थे, हजरत अब्बास के सगे भाई। एक तो ये शरफ हो गया, दो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब इनको भेजा और कूफे वालों के लिए लेटर लिखा कि मैं इनको भेज रहा हूँ, एक फकरा मुस्लिम इब्ने अकील के अजमत के लिए काफ़ी है, याद है, फेकती मैं जिनको भेज रहा हूँ वो मेरा काबिल एतमाद है। अब इसके बाद किसी मजलिस और फजाइल की जरूरत ही नहीं है, जिसको इमाम कहते मेरा काबिल एतबार काफी है। कब निकले, माह मुबारक रमजान की 15 तारीख थी, इमाम ने पहले तो बड़े खतूत आए, कितने खतूत आए थे किसी को याद है, 12,000। एक खत का जवाब इमाम ने नहीं दिया, रिवायत है जहन में किसी के, रद्दुल किताब वाजिबुन करद सलाम, खत का जवाब देना वैसे ही वाजिब है जैसे है सलाम का। एक खत का जवाब इमाम हुसैन ने नहीं दिया। इमाम है, मासूम है, जवाब क्यों नहीं दे रहे। और आखिरी डेलीगेशन जब आया खतूत लेके, उसके साथ अपना आदमी भेजे दे रहे हैं, तो कुछ तो चक्कर है ना। जब इन हजारों खतों को आप पढ़ेंगे तो सब सेम तो नहीं होगा, लेकिन 2-3 लफ्जें सारे खतूत में सेम थी। हमारे दरिया बह रहे हैं, हमारी खेतियां लहलहा रही हैं, हमारी तलवारें चमक रही हैं, हुसैन आप आ जाइए। क्या मतलब हुआ, हम साथ हैं ना, ऐप निकाल बाहर करेंगे, आपकी सरकार बनवाएंगे, यही मतलब हुआ ना। अगर इन खतूत के जवाब में चले जाते तो आज के लोग कह देते कि हुसैन तो इख्तदार के लिए निकले थे, है ना, एहतियात। लास्ट डेलीगेशन जो आया वहाँ लैंग्वेज चेंज हुई, हमारा कोई हादी नहीं है, हमारा कोई रहनुमा नहीं है, हमारा कोई पेशवा नहीं है, हुसैन आप आ जाइए, शायद आपकी बिना पर हम एक हो जाएं, हम मुत्तहिद, यहाँ तक तो रिक्वेस्ट है। इन कूफे वालों ने आपके इमाम को धमकी भी दी है, सुनेंगे आप, हमारा कोई रहनुमा नहीं, पेशवा नहीं, आप आ जाते तो ये होता, तो ये होता। उसके बाद आखिर में धमकी, और ए हुसैन अगर आप नहीं आए तो कल को क़ियामत में हम रसूलुल्लाह का दामन पकड़ के शिकायत करेंगे कि हमने आपको बुलाया और आप नहीं आए। समझ गए आप, लिहाजा मजबूरी है। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के ही फरजंदों में एक फरजंद है जिनका नाम है अली, काशान में दफन है, सुल्तान अली के नाम से मशहूर है। ये काशान कैसे पहुँचे, वही केस हुआ था,
काशान वालों ने कहा कि साहब इमाम तो बहुत दूर हैं, कैसे क्या होगा, लेटर लिखो, कोई आदमी दे दें जो हमको दीन ईमान सिखाए। तो इमाम ने कहा कि तुम लोगों का क्या भरोसा, ख्वाब में पैगंबर ने आके कहा का बेटा भेज दो ताकि कल को इनको क़यामत में कहने को ना रह जाए कि हमने कहा था इन्होंने इंतज़ाम नहीं किया हिदायत का। वही यहाँ भी हुआ, इमाम ने मुस्लिम को बुलाया, लेटर दिया, जाइए आप। मुस्लिम निकले रमज़ान में, कहाँ गए, मदीने, रमज़ानुल मुबारक मदीने में गुजारा, ईद करके दो बेटे इब्राहिम और मोहम्मद और दो रहनुमाओं के ले करके कूफे आए। कूफे पहुँचे, क़याम किया किसके यहाँ, जनाबे हजरते ना ना आएंगे हानी के यहाँ भी, हाँ मुख्तार इबन अबी उबैदे सकफ़ी के यहाँ। मुख्तार आप लोग जानते हैं बड़ी शख्सियत, मुख्तार ने पब्लिक को इकट्ठा किया, देखो इमाम के नुमाइंदे आ गए, ये लेटर है, बैत करो सब। 18,000 लोगों ने हजरत मुस्लिम के हाथ पर, बहुत तेज़ी से गुजरना, मुस्लिम के हाथ पर बैत की। उस वक्त बसरे का कूफे का गवर्नर था नुमान इबन बशीर, उसने बहुत नोटिस नहीं लिया, जो चमचे टाइप के हैं ना हर ज़माने में होते हैं, उन्होंने धीरे से ख़त लिखा यजीद के पास कि मुस्लिम आए हैं, कूफे वाले जूक दर जूक बैत कर रहे हैं, नुमान के बस में रोकना नहीं है, कल को अगर कूफा हाथ से निकल जाए हमको मत कुछ कहना। यजीद ने आपस में अपनी मीटिंग बुलाई, यजीद के बाप का एक ग़ुलाम था, नाम भूल रहा हूँ, कहने लगा ये बताओ तुम्हारा बाप जिंदा होता हमारी बात मानता कि ना मानता, का बिल्कुल, का तुम बताओ मैं राय दूँ मानोगे बात, का बिल्कुल मानेंगे, का इस वक्त कूफे की जो पोजीशन है सिवाय इब्ने ज़ियाद के कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, शरीफ आदमी के बस में थोड़ी है कंट्रोल करना, हलाल ज़ादे के बस में थोड़ी है कंट्रोल करना, सलवा दर मोहम्मद वाह, एक आदमी का लड़का नहीं कंट्रोल कर सकता, इब्ने ज़ियाद होना चाहिए, अब इससे ज़्यादा नहीं कह सकता मैं। तो इब्ने वाहिद के बस में नहीं है। उस वक्त इब्ने ज़ियाद गवर्नर था कहाँ का, बसरे का, लेटर लिखा गया तुम्हारी बसरे की गवर्नरी अपनी जगह महफूज, ट्रांसफ़र नहीं है, अपनी जगह किसी को भी तुम अपनी मर्ज़ी से रख के फौरन जाओ कूफे को संभालो। अब इब्ने ज़ियाद ने अपनी मीटिंग बुलाई, इब्ने ज़ियाद के अब कैबिनेट तो नहीं कह सकते लेकिन आना जाना रवाबित ताल्लुकात में एक बहुत पक्का शिया भी था, सलवात बर मोहम्मद सवाल है क्या शियों को जाना चाहिए इब्ने ज़ियाद के यहाँ, उनसे ताल्लुकात बनाना चाहिए, जवाब नीयत क्या है, अपने को बचाना मकसूद है या कौम को फ़ायदा पहुँचाना मकसूद है, अगर कौम को फ़ायदा पहुँचाना मकसूद है तो यूसुफ ने तो फिरौन के यहाँ फाइनेंस मिनिस्ट्री ले ली, सलवा दरमान और क्या, हारून नाम से, हारून के प्राइम मिनिस्टर का नाम बता सकते हैं आप, अली इब्ने यक्तीन, पक्का शिया, हारून का वजीर आजम कौन, शिया, अली इब्ने यक्तीन, और ख़ुद से नहीं लिया, आए कमौला आफर है आप क्या कहते हैं, हजरत ने कहा ले लो एक शर्त, हमारे चाहने वालों के मददगार रहोगे मैं फंसने नहीं दूंगा। अब ये आज का मौजू नहीं, कभी पढ़ूंगा कि कितनी मर्तबा अली इब्ने यक्तीन को इमाम ने बचाया है, बात नीयत पर है। अब देखिए शरीक ने क्या किया है इब्ने ज़ियाद के साथ रह करके, सलवात बर मोहम्मद वाह, मीटिंग हुई क्या किया जाए, चलना है, शरीक को तो पता है, शरीक ने पूरी कोशिश पहले की कि ये ना जाए, कल ही देखो भाई आर्डर आर्डर है और उससे सरपेची नहीं हो सकती, जाना तो है ही है, शरीक तुम भी तैयार हो तुमको चलना है। अब शरीक फंस गए, फिर शरीक ने भी सोचा कि यार चलना ही बेहतर है, रहेंगे तो कुछ तो कंट्रोल करेंगे इसको कम वक्त को, चल पड़े। रिवायतें दो तरह की, हादसा एक है
बाज रिवायतों में यह है कि यह हादसा है, बाज रिवायतों में है कि शरीक की प्लानिंग थी। जैसे ही बसरे से बाहर निकले शरीक ऊँट से गिर पड़े, रिवायतें कहती है गिर पड़े हैं, बाज कहती है अपने आप को गिरा दिया उन्होंने इस प्लान के तहत कि हाथ पैर टूट जाएगा, ठीक होने में महीना दो महीना लग जाएगा, इब्ने ज़ियाद बगैर मेरे जा नहीं सकता, दो महीना भी लेट हो जाता है तब तक वहाँ मुस्लिम का काम हो चुका होगा, बेटा जाके करेंगे क्या। लेकिन इब्ने ज़ियाद था, इब्ने वाहिद तो है नहीं, पता नहीं कितनों की अकल उसके दिमाग में आए, उसने तवज्जो ही नहीं की कि शरीक के साथ क्या हुआ, वो चल पड़ा। कहते हैं जब शरीक ने देखा गोट पिट गई तो उन्होंने कहा भाई अब यहाँ से बेहतर है वहीं चलें, तो उसी टूटे पैरों के साथ बेचारे शरीक इब्ने आवार आ गए, वो भी कूफा, आके रुके किसके यहाँ, हानी इब्ने उरवा के। उधर प्लान के मुताबिक जनाब मुख्तार को आसपास के देहातों में जाना था, तो अब जब मेज़बान नहीं है तो कहाँ जाएं मुस्लिम, तो शरीक भी आ गए हैं वहाँ एक साथ ठीक रहेगा मशवरा वशवरा भी, तो अब जनाब मुस्लिम मुख्तार के यहाँ से उठ के आ गए किसके यहाँ, हानी के यहाँ। इधर अब इसका सुनिए, ये चल पड़ा, हमने क्या बताया कितने लोगों ने बैत की, 18,000। जब 18,000 लोग मुस्लिम के हाथ पर बैत कर चुके हैं, इब्ने ज़ियाद घुसा कैसे कूफे में, ये 18,000 कर क्या रहे थे, इनको तो वहीं गेटी में मार देना चाहिए था ना, एक बात। दूसरी बात, चोरी छुपे से नहीं आ सकता, कूफे के किनारे किनारे दीवार है, एक मेन गेट है, वहीं 18,000 आदमी घेर के खड़े हो जाते, मर देते, बात ख़त्म हो जाती, क्या कर रहे थे 18,000 आदमी। ये वो जगह है जहाँ आदमी तारीख पढ़ने के बाद भिन्ना जाता है, ये कैसे हुआ, उसके लिए अच्छी सलवात पढ़िए फिर आगे चलता हूँ। आप मुस्लिम जब आए तो मुस्लिम ने कूफे वालों को क्या बताया, ये खत है, मौला ने कहा ये मेरा मोतमद है जा रहा है, ये जैसा बताएंगे अगला इकदाम मेरा वैसा होगा, यह है ना। मुस्लिम ने इन हालात को देख के खत लिख दिया कि मौला आइए, हालात ठीक है। कूफे वालों के दिमाग में यह है कि मुस्लिम लेटर भेज चुके हैं, इमाम हुसैन कभी भी आ सकते हैं, इसका फ़ायदा उठाया इब्ने ज़ियाद ने, अपने आदमी धीरे से भेज दिए कूफे के अंदर, और जाके यहाँ बैठ के उस चाय खाने पर वहाँ बैठ के हमें सुना नहीं, इमाम हुसैन चल चुके मक्के से, वो बाराबंकी पहुँच गए, परसों तक आ जाएंगे। अब एक से दो, दो से चार, चार से छः हो गया, फिर दूसरा, अरे वो तो वहाँ आ गए बिल्कुल, बस दो तीन घंटा पूरे कूफे में शोर हो गया, बमौला आ रहा मेरा। आप बताइए अपोज होगा कि इस्तकबाल, कबा वो पहनी इसने जैसी इमाम हुसैन पहनते थे, ऐसी अबा पहनी जैसी इमाम हुसैन पहनते थे, अमामा वो लगाया उस स्टाइल का जैसा इमाम हुसैन का होता था, चेहरे पर ढाटा बांध लिया नकाब, पब्लिक समझी इमाम हुसैन है, बजाय अपोज करने के लब्बै किया अपने रसूलिल्लाह, लब्बै किया हुसैन, बजाय रोकने के इस्तकबाल करके यही शिया लोग लेके आ गए कहाँ, दारुल अमारा पर, हुआ हंगामा, गोलक दरवाज़ा नहीं तोड़ देंगे। इतना सीक्रेट रखा गया था इस केस को कि जिस गवर्नर से चार्ज लेना है उसको भी पता नहीं है। नोमान इब्ने बशीर छत पे गया, वो भी धोखे में आ गया, इतना सीक्रेट रखा गया। ए फरजंदे रसूल, मजमा देख करके डर जाएंगे हम और आपको दारुल अमारा हवाले कर देंगे, इतना आसान थोड़ी है। उसने ऐसे ही नकाब हटाया, अबे जल्दी कर मैं हूँ, जब तक पब्लिक समझे समझे तब तक दरवाज़ा खुला, इब्ने ज़ियाद अंदर, अब तो सेफ हो गया ना, अब तो उसके पास फौज है, सिपाही है। जो लोग पुराने ज़माने के कबायली निज़ाम को जानते हैं उनको अच्छी तरह ये मालूम है कि कदीम ज़मानों में कबीले का सरदार जो कह देता था वही काफ़ी है, इसको कहते हैं दिमाग। न कोई लड़ाई की इसने, न कोई फौज कशी की इब्ने ज़ियाद ने। ये बताओ कूफे में मेन मेन कबीले बताओ पहले, उनका सबका बायोडाटा निकलवाया, ब्यौरा निकलवाया, सरदार इसमें बिक कौन सकता है,
बढ़ा दो पैसा। बुलाए गए, कोई 10 नहीं मानता, 20 नहीं मानता, 50, करना कुछ थोड़ी, तुम चुप हो जाओ, बस बात तुमसे क्या मतलब है। तो जो बिक सकते थे उनको खरीद लिया गया, खरीदा जा रहा है। अब यहाँ रोक करके एक वाक्य और सुना दो। इतने में खबर आई कि तुम्हारा वो दोस्त शरीक इब्ने अवार जिसका पैर टूट गया था, वो कूफे में है। कहाँ? हानी के यहाँ। चलो मिल के आते हैं। पैगाम कहलवाया हानी के यहाँ, हम लोग आ रहे हैं। शरीक ने बैठाला हानी को, मुस्लिम को, कहा देखिए आप लोग ठीक है सब कुछ, जो चाहे जितने बड़े समझदार हों, लेकिन इब्ने ज़ियाद के बारे में उतना नहीं जानते जितना मैं जानता हूँ। इससे बढ़िया चांस नहीं मिल सकता मुस्लिम, आप इस कमरे में बैठिए, मैं उसको बातों में उलझाऊंगा, जैसे ही वक्त मुनासिब समझूंगा पानी मांगूंगा, बस निकल के सीधी तलवार मारना, गर्दन अलग, फितना हमेशा के लिए ख़त्म। ये शरीक की बात कर रहा हूँ जो बज़ाहिर इब्ने ज़ियाद का दोस्त है। अगर इस तरह से मुहिब्बे अहले बैत है चाहे जहाँ रहो, सलावात दर मोहम्मद वाह, कौन के हमदर्द बन के रहो। इतने में खबर आई कि वो आ गया, मुस्लिम हुजरे में चले गए। और क्या हाल है, मैं कैसे हो, खैरियत, ये सब होता रहा। अब शरीक ने देखा ठीक है, हानी भाई हाँ प्यास बहुत, पानी पिला दीजिएगा। मुस्लिम को निकलना चाहिए ना कोर्ट वर्ड पर, नहीं निकले। शरीक डर गए कि लगता है कि मुस्लिम को ये एहसास है कि यार दूसरे का मकान है, कहीं हमला नाकाम हो गया तो बेचारा शरीक भी फंसेगा, हानि भी फंसेगा, शायद हमारी वजह से। ए हानि भाई, अब बर्दाश्त नहीं है प्यास, पानी पिला दो भाई, चाहे मैं ये पानी पी के मर ही क्यों ना जाऊँ, वो मौत बर्दाश्त है मगर प्यास बर्दाश्त नहीं है, पानी पिला दो, पानी पिला दो, पानी। अरे इब्ने ज़ियाद ने भी क्या हो गया, हानि ने कहा वो उसमें जब से पैर टूटा है ना लेटे लेटे थोड़ा खिसक गया, अक्सर दौरा पड़ता है। इब्ने ज़ियाद का गुलाम था, उसने पकड़ा हाथ तेज़ी से, चलो बाहर गया। कहने लगा ये कोर्ट वर्ड लग रहा था, ये पानी वानी नहीं, ये कोई साजिश थी। कहने यार बात तो सही कही, अच्छा एक काम करो पता लगाओ, इसलिए बेन मैन कबीले तो दब गए, पता लगाओ मुस्लिम है कहाँ, ये लो 3,000 रुपये, 3,000 दिरहम। उस ज़माने में पता है शियत की अलामत क्या थी, पहचान क्या थी, कसरत इबादत, कसरत नमाज, ये शियत की पहचान थी। कैसे पता चले कौन शिया है, किससे पूछें, इस नौकर ने ये किया, जासूस ने, मस्जिद कूफा में आके बैठ गया, बस कुछ नहीं, खाली वाच करता है, कौन कब आता है, कितनी देर दुआ पढ़ता है, कितनी देर, कई दिन वाच करते करते एक आदमी पर निगाह जाके टिकी, उनका भी नाम मुस्लिम, करबला के शहीदों में है, मुस्लिम इब्ने औसजा। इस वाक़े के बाद फिर किसी तरह कर्फ्यू के बावजूद निकल के वो करबला पहुँचे हैं। मुस्लिम उसने औसजा के पास आया, सलाम अलैकुम, जी फरमाइए। कहने साहब मैं परदेसी हूँ, बाहर से आया हूँ, सुना हमारे मौला के सफ़ीर आए हुए हैं, मेरे पास को खुम्स की रकम थी, सोच रहा था वो भी दे देता और बैयत कर लेता। मुस्लिम इब्ने औसजा ने कहा कि गलत डायल कर दिया आपने मियाँ, हमें क्या पता मुस्लिम कौन है, कहाँ है, क्या है, यार देख रहे हो तुम अपना मस्जिद में रहते, हमसे दुनिया से क्या मतलब है। इसको शक हुआ कि इनको मेरे ऊपर यकीन नहीं है, तो परदेसी तो कहा ही था। अब वो साहब नमाज शुरू कर दी, उसने ये दुआ वो कुरान, 18-18 घंटा मस्जिद ही में रह रहे हैं मसलन, एक मैं अपनी बात करूँ किताब की बात, 20-20 घंटा जो है इबादत ही कर रहे हैं मसलन, कनखियों देख भी रहा है। अंदाज़ा हुआ कि अब मुस्लिम ने सोचा कुछ कुछ मेरी तरफ आया। कहने लगा साहब कैसे यकीन दिलाऊंगा आपको कि मैं आपका अपना आदमी हूँ, मिलवा दीजिए। अच्छा इतने कॉन्फिडेंस से कहा कि मुस्लिम ने उसे भी समझे यार हो सकता है अपना ही हो, और नमाज दुआ इसकी बता रही है, कहा ठीक है आओ भाई। यहाँ से हो गया, लेके आए हानी के यहाँ, उसने वो 3,000 दिया मुस्लिम के हाथ पर बैयत की, वापस आया, कहा के हानी के यहाँ है मुस्लिम, कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं, बुलाओ हानी को। सिपाही पहुँचे हानी के पास, आपको बुलाया गया, कबीले वाले मले मजबूत थे हानी के, हम तो नहीं जाने देंगे। हानी ने कहा देखो हमारा कोई हुकूमत से झगड़ा नहीं है,
और अक्ल ये कहती है कि बिला वजह हुकूमत से टकराना अच्छी बात नहीं है, बुलाया जाता हूँ फिर देखा जाएगा बाद में, कोई कमज़ोर थोड़ी है। लेकिन हम पहल नहीं करना चाहते, पहुँच गए लेकिन कबीले वालों ने छोड़ा नहीं, साथ साथ आए, बाहर कबीले वाले ही अंदर चले गए। इब्ने ज़ियाद ने कहा हाँ नहीं मुस्लिम कहाँ है, मुस्लिम मुझे क्या पता नहीं मालूम, ए निकला, वो निकला, पहचानते हो क्या बताएं, यही तो था जो हमारे यहाँ गया था, बुजुर्ग है बूढ़े हैं, हानी इब्ने उरवा ज़ईफुल उम्र थे, इस मलऊन इब्ने ज़ियाद के हाथ में छड़ी थी, डंडा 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 इतना मारा दांत वहाँ टूट गया बूढ़े से भाई का। थोड़ा देर हुई कबीले के लड़कों ने शोर मचाया, इतना घबरा गया इब्ने ज़ियाद, अब क्या होगा, वहीं बैठा था शुराह नाम का काजी जो कूफे का काजी है, थैली मिल चुकी है बिक चुके हैं, कहा जाओ संभालो इस केस को। शुराह आया दारुल इमारा की छत पर, क्या बात है भाई तुम लोग क्यों, हमारा सरदार अंदर गया है उसके साथ क्या हो रहा है, तुम लोग इतना क्यों टेंशन में हो, कूफे के हालात ये बताओ, मुझको पहचानते हो तुम लोग, अरे आप काजी है शायर हैं, मैंने कभी झूठ बोला है दुरोगोई की है ना, कूफे के हालात खराब है, हाँ का तुम्हारे जैसे कबीले का बड़ा सरदार क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं है कि हाकिम के साथ बैठ करके हालात पर तबसरा करे और राह हल तलाश करे, का बिल्कुल, तो तुम टेंशन बिला वजह लेते हो, मैं कह रहा हूँ ना सुकून से बैठ के पीस कमेटी की मीटिंग चल रही है, जज लोग भी बिकते थे नई बात नहीं है, सलावत पर मोहम्मद, जज साहब ने समझा दिया, लड़कों की समझ में आ गई, सब अपने अपने घर चले गए। उसके बाद मुस्लिम हानी की लाश को बाहर फेंक दिया। देखिए भीड़ में होना उसका जोश अलग है, अब जब इतना तसल्लुत हो गया तब ऐलान हुआ जो कोई मुस्लिम का हिमायती हो उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। एक फिर कल वाली रात 8 को ऐलान हुआ जहां कहीं खुद मुस्लिम मिल जाए उनको अरेस्ट कर लो। अब इसके आगे आप सुनते हैं ना, इशा की नमाज के बाद मुड़ के देखा एक आदमी नहीं था, खुदा परदेश में सबकी हिफाजत करे, इसमें न जाने कितने होंगे जिनके घर के लोग परदेश में खुदा मुस्लिम ने अकील का वास्ता हर परदेसी को अपने हिफ्ज़ो अमान में रख या अल्लाह। कभी इस गली में जाते हैं कभी उस कूचे में जाते हैं, थक गए एक दरवाजे पर आके बैठ गए। इश्क अहले बैत दिल को नरम करता है, मोमिना नाम उसका तौआ, लड़का गायब है, डर रही है कहीं पकड़ा तो नहीं गया, कहीं मेरा लड़का तो अरेस्ट नहीं हो गया, बार बार दरवाजे के पास आती गली में झांकती है शायद दिख जाए, देखा एक आदमी बैठा है, मोमिना है दिल नर्म है, ए भैया अपने घर चले जाओ, हमारा लड़का घर से बाहर है, हमारे दिल पे क्या गुजर रही है हम जानते हैं, तुम्हारे घर वाले परेशान होंगे, चले जाओ। माशाल्लाह इत्मीनान से रोइए। मुस्लिम ने कोई जवाब नहीं दिया, चली गई, माँ है ना बेचैन है, फिर निकली कुछ देर के बाद, देखा वो आदमी फिर बैठा है, वही जवाब, भैया अपने घर चले जाओ तुम्हारे घर वाले परेशान होंगे। सर उठाया, अम्मा पानी पिला दोगी ये है मुस्लिम की मजलिस नहीं है, मुहर्रम का मुकदमा है ये, रोइए रोइए। मौला आका या इमाम हुसैन या अबल फजल, देखिए मौला आपके सफीर का गम मनाने सब यहाँ बैठे हैं, आका
लेकिन इससे ज़्यादा दिल इनका चाहता है आपका गम मुहर्रम में मनाया जाए। मौला इस मनहूस वबा का खात्मा हो जल्द अज जल्द, आपकी अज़ा हो सके। लाके उस मोमिना ने पानी पिलाया, पानी पी लिया, प्याला वापस किया, अब तो पी लिया ना, अब चले जाओ। कहाँ? अपने घर। जिसका कोई घर ना हो वो कहाँ जाए? जिसका कोई घर ना हो वो कहाँ चला जाए? जज़ाकुम रब्बकुम। कौन है आप? सफीर हुसैन मसले आए। मौला जल्दी अंदर आइए। दरवाज़ा बंद किया, घर के अंदर लाई, हुजरा दिया, दौड़ के गई, खाने का इंतज़ाम किया, खाना लेके आई। खाना नहीं खाऊंगा, ले जाओ, इबादत करना है, मसल्ले का इंतज़ाम कर दो। पूरी रात मुस्लिम इबादत में लगे रहे। इतनी मोमिना माँ, ऐसा लालची बेटा, चंद सिक्कों की खातिर आया सुबह सुबह। शक हुआ, अम्मा उस हुजरे की तरफ बहुत जा रही है, अम्मा उसमें कौन है? ए बेटा किसी से बताना मत, कहना मत, ना उसमें मुस्लिम इब्ने अकील हुसैन के सफीर है। अच्छा, उसी वक्त निकला ये मलऊन, बिलाल नाम है इसका। आया सुबह सुबह इब्ने ज़ियाद के दरबार में, मोहम्मद इब्ने अशअस नाम का आदमी है, उसके कान में कहता है कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, मुस्लिम मेरे घर हैं। इब्ने ज़ियाद ने कहा क्या कह रहा है? तो कह रहा है मुस्लिम मेरे घर है। कहा जाओ 200 सिपाही ले लो, ले आओ। घोड़ों की आवाज़, टापों की आवाज़, हिन हिनाने की आवाज़ दूर से आ जाती है ना। मुस्लिम तैयार होने लगे घर से निकलने के लिए। तौबा ने कहा अकेले हैं आप, मत जाइए। कितने गैरतदार होते हैं अली वाले। हाँ, कहा अगर मैं नहीं जाऊंगा तो ये तेरे घर में घुस जाएंगे। मैं कहूँगा मौला तौबा के घर का इतना ख्याल है, अरे काश आशूर के दिन होते तो देखते मौला की शहादत के बाद खियाम हुसैनी। जज़ाकुम रब्बुकुम। बस पूरी मुझको शहादत नहीं पढ़ना, असल शहादत की तारीख कल कल होना चाहिए मजलिस। एक दो जुमले बाहर निकला है, मोहम्मद इब्ने अशअस ने कहलाया मदद भेजी जाए, 200 सिपाही। कुछ देर के बाद मदद भेजी जाए, वहां रो चुके थे ना आप, मैं वहीं खत्म कर देता मजलिस। एक चीज सुनाने के लिए मैं सिर्फ आगे बढ़ा हूं और बस। दीन क्या है? इब्ने ज़ियाद ने कहा इतने लोग भेज चुके हैं, एक आदमी पकड़ में नहीं आ रहा है। क्या तरकारी बेचने वाले के लिए भेजा है? बनिए बकाल के लिए भेजा है? अली के घर आने के हैं 600। बस एक बात सुन लीजिए, रोइए ना रोइए, गिरिया हो चुका, बतिया कल रो लीजिएगा। वापस चलिए वापस। तो शरीक ने क्या कहा था? मैं पानी मांगूंगा, तुम निकलना मार देना, यही था ना। जब इब्ने ज़ियाद चला गया, मुस्लिम नहीं निकले, उसके जाने के बाद जब मुस्लिम आए तो शरीक को कितना खलेगा बताइए। कितनी बढ़िया प्लानिंग थी, झंझट खत्म थी ना। मुस्लिम निकले, शरीक ने कहा मुस्लिम ऐसा क्यों किया आपने? हाथ में आके शिकार निकल गया, क्यों मुस्लिम क्यों नहीं निकले, क्यों छोड़ा? मुस्लिम ने कहा पैगंबर की हदीस ने रोक लिया। क्या
کہ رسول اللہ نے فرمایا ہے مسلمان کسی پر دھوکے سے وار نہیں کرتا. تو اسی کے لیے آگے بڑھا ورنہ رو چکے تھے آپ. کیا مسلمان کسی پر دھوکے سے وار نہیں کرتا. ابن زیاد بچا اس حدیث کی بنیاد پر نا, لیکن اس مسلم کو کیسے پکڑا گیا؟ 600 لوگ کچھ کر تھوڑی پائے. پھر میٹنگ ہوئی, کیا کیا جائے؟ کچھ فاصلے پر ایک گڑھا کھودا گیا, اس کو اوپر سے گھاس وغیرہ سے برابر کر دیا گیا. فوج نے سسٹمیٹک ڈھنگ سے پیچھے ہٹنا شروع کیا کہ مسلم اسی سیدھ میں آگے بڑھے. بڑھتے بڑھتے اچانک عقیل کا شیر اس گڑھے میں گر گیا. اب کیا تھا؟ کوئی تیر, کوئی تلوار, کوئی پتھر. کہتے آج کہ گولے مسلم ابن عقیل پر پھینکے گئے. اس طرح سے شیر کو گرفتار کیا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدا ہماری اس عزا کو قبول فرما, مزید اہل بیت کی عزا کی توفیق کرامت فرما. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.